बेटा, आज तक तेरे बापू ने कभी समोसे नहीं खाए। जब मेरे लिए बाजार से समोसे लेके आ। दोस्तों, आज तो बापू के लिए समोसे लेने के लिए जाना है बाजार में। हट जाओ यहाँ से, वरना सबको उठा के फेंक दूंगा। वो समोसे वाले मुझे तेरी दुकान दे, वरना था तुझे भी उठा के फेंक दूंगा। बापू देख, मैं तेरे लिए कितने सारे समोसे लेके आया हूँ। अरे वाह बेटे, तू तो सच में लेके आया। जब तक बापू समोसा खड़ा है, तब तक तुम लोग लाइक सब्सक्राइब कर दो।